तो भाइयों आज मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको डेल का मल्टीमीडिया कीबोर्ड, वायर्ड कीबोर्ड है ये। और इसकी मैं अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ और इसका मॉडल नंबर दिखाता हूँ। ये वाला है KB216। जूम कर, इसका मॉडल नंबर जो है वो KB216 है। इसको मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ, पूरा मैं बिल्ड दिखाऊंगा, GST बिल, 3 ईयर्स की इसकी वारंटी, और मैं अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। तो भाइयों इस तरीके से इसकी पैकेजिंग रहती है। इनकी पैकेजिंग में आता है इस तरीके से। प्लास्टिक वैसे आजकल बंद हो रहा है तो ये हटा देना चाहिए, चाहे रिसाइकलेबल ही क्यों ना हो। भाइयों पहले मैं दिखाता हूँ आपको फ्रंट का लुक। ये देख सकते हैं आप, तो ये देख सकते हैं आप फ्रंट का लुक। यहाँ पे लिखा हुआ है 3 ईयर वारंटी, और यहाँ पे आप स्क्रैच करके इसकी ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हैं। तो आप जो है इसको स्कैन करके चेक भी कर सकते हैं। अगर किसी को स्कैन करना है तो वो ये देखिए, ये मेरा वाला QR कोड जो है वो स्कैन कर सकता है अपने मोबाइल में, तो पता लग जाएगा ये जेन्युइन है कि नहीं है। तो यहाँ पे लिखा हुआ था कि आप एक ही बार ऑथेंटिसिटी चेक करते हैं, तो मैंने इसमें स्क्रीनशॉट जो है वो ऐड कर दिया है। ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे KB216। और पहले जो मैं यूज़ करता था वो लॉजिटेक का करता था, मतलब 10-12 साल से जो है वो मैं लॉजिटेक का कर रहा हूँ, वायर्ड वाला भी और वायरलेस भी। इस बार मैंने डेल का यूज़ करके देखते हैं वायर्ड वाला, तो कैसा रहता है मैं बताता हूँ इसका। तो ये देखिए साइड में यहाँ पे लिखा हुआ है मल्टीमीडिया कीबोर्ड, मेड इन चाइना। यहाँ पे थोड़ा लिखा हुआ है प्रोडक्ट में वे स्लाइटली वेरी कर सकता है, थोड़ा सा फ़ोटोज़ में लिख के रखते हैं थोड़ा। साइड में यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे भी कुछ नहीं है। ऊपर की साइड आप आओगे तो यहाँ ये लिखा हुआ है। अब मैं दिखा देता हूँ आपको इसकी बैक साइड। ये देख सकते हैं आप, इधर देखिए, मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। फील द कंफर्ट ऑफ लो प्रोफाइल। अब इसमें क्या जो होती है, इसकी जो कीज़ होती है वो थोड़ी सी पतली होती है एज़ पर लॉजिटेक में मोटी होती है। वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ लॉजिटेक की कैसी होती है। इसके बाद मैं अभी बीच में वो भी दिखाऊंगा आपको। तो अब देखिए यहाँ पे ये सारी डिटेल लिखी हुई है, आपको अगर कुछ भी देखना हो तो ये देख सकते हैं आप। ये कीबोर्ड का मेन लुक है। अभी ओपन करता हूँ और ये देखिए इधर, ये देख सकते हैं आप, इसकी ये डिटेल्स यहाँ पे सारी लिखी हुई आ रही है। और ये देखिए इसका MRP जो है ना 1799 है, मतलब बिल्कुल इन्होंने हद मचा दी है। 1800 रुपये इसका MRP दे रखा है। मैं इसका बिल दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये मैंने परचेज़ करा है डायरेक्टर कंप्यूटर से। तो मैं ज़्यादातर सामान जो अपना इससे ख़रीदता हूँ, जो भी मेरे को एक्सेसरीज़ वगैरह कंप्यूटर डेस्कटॉप की ख़रीदनी होती है, या फिर मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव्स वगैरह, जितने भी मतलब जो भी सामान जहाँ तक इनके पास मिल जाती है वो मैं इन्हीं से लेता हूँ। ये मेरे को बेस्ट प्राइस देते हैं, और यहाँ पे जो अंकल है वो भी थोड़े ठीक है। तो आप देख सकते हैं प्रॉपर इनवॉइस है, GST बिल के साथ है। वारंटी आप इससे क्लेम कर सकते हो। ये देखिए इसका जो प्राइस मुझे पड़ा है 460 रुपये पड़ा है। मैंने फ़ोन नंबर इनका छुपा दिया है। और डेल KB216 यहाँ पे लिखा हुआ है, और ये अपना HSN कोड होता है इनका। तो 460 रुपये का मेरे को ये वाला, ये देखिए ये जो है ये पड़ा है 460 रुपये का। तो ये मैंने डिटेल दिखा दी है आपको बिल के रिगार्डिंग। अब इससे जो है आपका वारंटी क्लेम हो जाएगी। ये अंदर खोलते हैं, कैसा लुक रहता है इसका। बस इससे खोलने की कोशिश करते हैं। तो भाइयों देखिए पैकिंग के अंदर पैकिंग की हुई है। तो ये डेल की क्वालिटी जो है काफ़ी ही अच्छी रहती है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे डिटेल लिखी हुई है। मई 2020 का मैन्युफैक्चर्ड है ये। और ये स्टिकर यहाँ पे लगा हुआ है, अगर आपको कुछ रीड करना है तो इसमें से भी कर सकते हैं। ये देखिए डिटेल लगी हुई है। बाकी बॉक्स के चारों तरफ कुछ भी नहीं, ये पीछे लिखा हुआ ही है। वोल्टेज वगैरह ली हुई है, कितनी लेता है 5 वोल्ट। और बाकी तो ऐसे इसके अंदर ऐसा कुछ डिटेल नहीं दी हुई है। कार्डबोर्ड का काफ़ी यूसेज करा हुआ है इसके अंदर, ताकि ये प्रोटेक्शन भी इसके अंदर रहे।
ये देखिए पैकिंग के अंदर पैकिंग काफ़ी अच्छी पैकिंग मुझे लगी है इसकी। तो भाइयों आप देख सकते हैं निकालने में काफ़ी दिक्कत हो रही है। इसके अंदर कुछ भी नहीं है, आप देख सकते हैं आप। ये हो गया खाली। मैं इसको बॉक्स को साइड रख देता हूँ, डेल के बॉक्स को। इसके अंदर ये हमें बुकलेट मिलती है जिसमें ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन तो दी नहीं हुई है। ये देखिए इसमें इंग्लिश वाला तो कहीं पे इसके अंदर कुछ भी नहीं है। इसके अंदर ये सब ऐसी बकवास लिखा हुआ है। अगर कुछ होता तो मैं दिखा देता आपको। कुछ भी नहीं है इसके अंदर। डिटेल जो है इसके अंदर जो है वो डिटेल ये लिखी हुई है वेस्ट एंड इलेक्ट्रिकल, जैसे ये डिटेल्स लिखी हुई है। इसके अंदर कुछ नहीं है। तो आइए मेन कीबोर्ड पे आते हैं। ये देख सकते हैं आप USB टाइप शायद ये है ये, और इसके अंदर स्टैंड भी दिया हुआ है। ये देख सकते हैं आप पीछे की साइड यहाँ पे स्टैंड भी दिए हुए हैं। तो ये देखिए स्टैंड लगा के थोड़ी सी हाइट जो है इसकी इंक्रीज हो जाती है। ये लगा के थोड़ा सा डाउन रहती है। और 3 लाइट यहाँ पे दी हुई है। ये 3 लाइट यहाँ पे, एक नमलोक की होगी और एक 2 और हैं। ये 3 लाइट दी हुई है। LG डेल की ब्रांडिंग करी हुई है। और वायर भी काफ़ी लंबी है, डेस्कटॉप के हिसाब से ये लंबी देते हैं, तो कोई इसमें इशू नहीं आने वाला। और पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पर रबड़ दी हुई है चारों तरफ में। 4 नहीं 5 दी हुई है, ताकि 6 1 2 3 4 5 6, ताकि ये जो है इस पर स्किड वगैरह ना करें। यहाँ पे फिर वो स्टिकर लगा हुआ है मेड इन चाइना वगैरह का। और ये जो है स्किड ना, एंटी स्किड इसमें रबड़ लगाई हुई है। ये देखिए इसको मैं हिलाऊंगा तो ये देखिए स्किड नहीं कर रहा है, काफ़ी मजबूती से चिपक चुका है। और ये देखिए इसकी की जो है ना, इसमें जो लिखा हुआ है लो प्रोफाइल की, इसके अंदर जो लो प्रोफाइल की लिखा हुआ है वो ये लिखा हुआ है। ये देखिए यहाँ पे जो इसका ये है, ये ज़्यादा मोटा नहीं है। अभी मैं आपको लॉजिटेक का भी दिखाता हूँ, उसके अंदर काफ़ी मोटा है। और देख सकते हैं मैं प्रेस करता हूँ एक बारी, यहाँ पे देखिए मैं अपना नाम लिख देता हूँ। कीज़ काफ़ी अच्छी है इसकी। और ये एंटी स्पिल कीबोर्ड भी ये लिख के रखते हैं अपना मार्केटिंग, उसमें अमेज़न वगैरह पे लिखा हुआ है एंटी स्किड। और अगर आप इसको अमेज़न से परचेज़ करते हैं तो मैं लिंक दे दूंगा। अमेज़न पे ये 550 रुपीज़ का, तो आप वहाँ से भी इसको मंगा सकते हैं। अब मैं दिखाता हूँ आपको लॉजिटेक का एक बारी। तो ये देखिए मेरे पास ये पुराना लॉजिटेक का कीबोर्ड है। ये मेरा इसका देखिए ये थोड़ा सा ऊँचा है। ये जो लो प्रोफाइल कहते हैं डेल वाले, ये थोड़ा सा लॉजिटेक में जो है थोड़ा ऊँचा है। और ये मेरा ख़राब हो गया था पहले, तो मैं 10-12 साल से तो लॉजिटेक ही यूज़ कर रहा हूँ। लॉजिटेक का जो प्राइस था वायर्ड वाले का वो था 500 रुपीज़। ये भी वायर्ड वाला है, तो ये इसका प्राइस था 500 रुपीज़। तो आप देख सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो मंगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें थोड़ा जैसे मल्टीमीडिया कीज़ है, इसमें मल्टीमीडिया कीज़ आपको एक्स्ट्रा मिल जाती हैं, प्ले पोज। तो ये चीज़ इसमें थोड़ी सी ठीक थी। कैलकुलेटर का भी मिलता है, तो ये वाला थोड़ा लॉजिटेक में थोड़ा सा ठीक है। बाकी तो आपको आदत पड़ जाती है एक बार यूज़ करोगे। ये देखिए बटन तो यहाँ पे भी दिए हुए हैं, वॉल्यूम कंट्रोल्स तो यहाँ पे भी दिए हुए हैं। तो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल। में ऐसी और भी टेक वीडियोज़ जो है वो लाता रहूँगा, और वीडियोज़ जो है वो मैं बनाता रहूँगा। तो कृपया आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। ऐसी वीडियोज़ और भी इस चैनल पर जल्दी आती रहेंगी।